हेलो दोस्तों, मेरा नाम राजू कांत सिंह और बिहारी टेक्निकल गुरु 85 में स्वागत है। आज सीपीयू असेंबल करने के सीखेंगे और वीडियो के पूरा देखिए लास्ट तक। आप घर पे ही सीपीयू असेंबल कर सकते हैं। देख रहे होंगे वीडियो में सारा सामान आया है। ये जो है सीपीयू का कैबिनेट है, एक ग्राफिक कार्ड है, ये जेब्रोनिक का है ग्राफिक कार्ड, और ये फैन है, प्रोसेसर के फैन है। प्रोसेसर ज़्यादा हीट होता है सीपीयू में, तो वहाँ फैन लगाना ज़रूरी है। और 8 GB के रैम हो गया। ये है आपका SSD 256 GB का। ये आ गया आपका प्रोसेसर i5 3rd जनरेशन का है। ये जेब्रोनिक्स का मदरबोर्ड है, H61M2। ये जो है पावर सप्लाई है। तो चलिए वीडियो देखिए। इसको सबसे पहले मैं पावर सप्लाई माउंट कर लेता हूँ। एक एक चीज़ आप वीडियो ध्यान से देखेंगे। ये लाइटिंग वाला है, यहाँ से भी लाइटिंग बराबर दिखेगा, जो लाइट अंदर जलेगा। तो सीपीयू बढ़िया माउंट होने वाला है, तो वीडियो के लास्ट तक देखिए। पूरा देखेंगे तो समझ में आएगा, आप सीपीयू के काम कर सकते हैं। थोड़ा भी अगर जानकारी इसके बारे में है तो आप बना सकते हैं। ये मदरबोर्ड निकाल लिया। ये जो आपको देख रहे हैं, यहाँ पे प्रोसेसर लगेगा। तो इसको क्या करना है, इसको हल्का दबा के नीचे की तरफ इसको आराम से ऐसे निकाल लेना है। उसके बाद इसको निकालना है, ऐसे फाइबर के लगा के रखा हुआ है। और ध्यान से रखना है, इसमें जो आपका प्रोसेसर है, इसको यहाँ पे आप दिख रहा होगा एक एरो के जैसा, यहाँ भी एरो दिख रहा होगा। वो एरो के मैच करा के ही इसको प्रोसेसर को लगाना है। यहाँ भी एरो दिख रहा है। अब तो यहाँ पे कटिंग दिया हुआ है, कटिंग में मैच कराना है। देखिए सीपीयू लग गया। इसको क्या करना है, इसमें से गिराना, इसको लॉक लगा देना। लॉक लग गया। हेलो, ये सीपीयू फैन है। इसमें हीट सिंक पेस्ट लगाना पड़ेगा। थोड़ा सा कंपनी लगा के दिया है, फिर भी अपने से थोड़ा सा लगा लेना है, ताकि इसके ऊपर, ताकि ये हीट बहुत होता है। तो ये मैं लिया हूँ हीट सिंक, देखिए। तो इस पर क्या करना है, हल्का सा हल्का सा इसको मिला देना है। ज़्यादा इसको फैलाना नहीं है, नहीं तो ज़्यादा होगा तो नीचे गिरेगा। ये ज़्यादा ही हो गया। इसको क्या करना है, इसका केबल उसी डायरेक्शन में रखना है कि हमारा कनेक्शन यहाँ पे आएगा। ये जो पिन दिख रहा है, 2 पिन, इसमें से एक में लगेगा। वो भी बताऊंगा कौन सा पिन पे लगेगा।
चलिए इसको लगा लेते हैं। दोस्तों ये CPU फैन लग गया। इधर देखिए बैक साइड में एक 4 लॉक दिख रहा है। लॉक लगने के बाद ये जो कनेक्टर है यहाँ पे लिखा होगा, आपको दिखा देते हैं CPU फैन लिखा होगा। ये हमारे पास मोबाइल पकड़ने की दिक्कत है, लाइट की भी दिक्कत है, इसलिए वीडियो हिल रहा होगा। ये जो है ना ये दूसरे नंबर के कनेक्टर, इसको छोड़ के इस पे CPU लिखा रहेगा, इसमें दिख नहीं रहा होगा आपको। तो इसमें इस CPU फैन को लगाना है। ये जो है इसको लगाना पड़ेगा। ये आपका जो मदरबोर्ड है ये यहाँ पे लगेगा, और ये कैबिनेट में यहाँ पे लगेगा। कैबिनेट में ये जो खाली जगह दिया है, तो चलिए इसको माउंट कर लेते हैं पहले। इसमें स्लॉट बना रहता है, इसको खाली प्रेस करना रहता है, इसको डाल के ऐसे। दोस्तों ये मदरबोर्ड लग गया, अभी ये स्क्रू लगाना बाकी है। ये लगने के बाद कुछ इस साइड के इस तरह के इंटरफेस दिखेगा। तभी 4 स्क्रू लगा लेते हैं। एक यहाँ पे स्क्रू आएगा, एक यहाँ पे आएगा, एक इधर आएगा, एक इधर आएगा। वीडियो में बने रहे कैसे CPU असेंबल करते हैं, और पूरा जानकारी आपको मिल जाए। ये स्क्रू फंस गया है, अब इसको हल्का हल्का इसको टाइट कर देना है। काम हो गया, आगे के काम करते हैं। ये RGB फैन लगा दिया। पहले वाला फैन था दूसरे टाइप के, इस टाइप के था, उसको निकाल दिए। अभी ये RGB फैन लगाए हैं, इसमें चारों तरफ लाइट जलेगा। केवल दिख रहा है, इस सारा कैबिनेट का है, USB कोड का, आपका पावर का, पावर रीसेट का। तो पहले ये सब कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद वो पावर सप्लाई के कनेक्शन करेंगे। तो एक एक इसमें केबल समझते हैं। ये जो है इस पे लिखा हुआ है USB, एक में HD IDO। तो USB में लग जाएगा। आगे USB लगाने के लिए यहाँ ढक्कन पे तैयार आता है। एक यहाँ पे IDO ये लिख रहा है। तो IDO में कितना पिन दिया है, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8। इसमें देखेंगे 8 पिन किसमें है। इसमें से एक पिन नहीं है। एक साइड में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 नहीं है, 10। इसमें देखना है किसमें 9 नंबर नहीं है। पे HD IDO में इसमें देखिए एक पिन बंद है, तो ये वाला पिन यहाँ पे लग जाएगा, और USB वाला लगेगा आपको यहाँ पे। ये 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 1, 9। ये आखिरी में एक कोने पे नहीं है पिन। इसमें भी देखिए, इसमें एक कोने पे ये होल नहीं है, तो गलत कनेक्टर नहीं लगेगा। वीडियो आराम से देखिए। इसको लगाते हैं। तो दोस्तों ये दोनों कनेक्शन हो गया यहाँ पे। अब ये जो कनेक्शन है इसको भी आपका इस कनेक्टर पे कनेक्शन करना है। इसमें स्लॉट दिया है, स्लॉट के हिसाब से लगाएंगे तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। ये देखिए जो बीच में स्लॉट दिया है ना, ये स्लॉट के हिसाब से ही लगेगा, कोई इसमें कनेक्शन में गलत नहीं होगा। ये आपका स्लॉट है। ये कनेक्टर है USB
3.0 का है। ये कैबिनेट में लगे दिया हुआ है। तो यहाँ पे तो दोस्तों हमारे CPU पूरा वायरिंग हो चुका है। ये देखिए ग्राफिक कार्ड भी माउंट हो गया है, केबल ड्रेसिंग भी सब हो गया है। इधर का बैक साइड के कुछ इस तरह के इंटरफेस दिख रहा है। ये जो ग्राफिक कार्ड का है, तो इसको ये पावर देके देखते हैं कैसे इसका लाइट उठ जलता है, फैन कैसे हो रहा है। तो चलिए इसको पावर में देते हैं। चलिए पावर दे दिया हूँ, इसको पावर ऑन करते हैं। लाइटें दिखेगा, ये उसका कवर है, इस पर भी प्लास्टिक लगा हुआ है। जब पूरा चालू करना हो तो निकाल देंगे इसको। इस तरह से लगने के बाद ऐसे दिखेगा, इस टाइप के ऐसे दिखेगा। चलिए इसको एक बार सीधा कर लेते हैं। और बैक साइड से भी ऐसे इसका फेस दिखेगा। CPU के मैं ऐसे सीधा खड़ा कर दिया। यहाँ पे ऐसे देखिएगा, वो फैन दिख रहा है पूरा, अंदर की पूरा हर चीज़ दिखेगा। CPU एकदम बढ़िया तैयार हुआ है, पर हमारे पास मॉनिटर अभी है नहीं कि इसको चालू कर दिखा दे। मॉनिटर के अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों देखो हमारा पूरा CPU रेडी हो गया है। इसमें देखिए लाइट कैसे जल रहा है। ये देखिए अंदर का ये फैन है। फ्रंट साइड से दिखा देते हैं आपको। तो फ्रंट साइड से इस तरह के दिखेगा। और यहाँ भी USB को पोर्ट दिया है, एक ये दिया है। और बैक साइड का इसका सीन कुछ इस तरह का रहेगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ऐसे वीडियो मैं डालते रहता हूँ।